जी हाँ, आप मेरे कपड़े देख सकते हैं, ये ड्राई क्लीन की मशीन्स लगी हुई हैं और ड्राई क्लीन की नस्ब ये मशीनें जो हैं तो मशीनें नस्ब हैं और मशीन खुद कार हैं, यानी ऑटोमेटिक हैं। ड्राई क्लीन फैमिली ड्राई क्लीन्स के नाम से ये शॉप है और इस शॉप में आपका वक्त भी बचता है, आपके पैसे भी सेफ होते हैं और सबसे जो बड़ी बात है वो ये है कि मशीन जो है वो आपके कपड़े ड्राई करती है, क्लीन करती है और क्लीन करने के बाद आपको 1 आवर्स का टाइम चाहिए होता है। आप इधर उधर मार्केटिंग घूमें, आप शॉपिंग करें, आप जो चीज़ लेना चाहें आप लें और लेने के बाद जब आप वापस आएंगे तो आपके कपड़े रेडी होंगे। आप अपने अपने क्लॉथ जो है ना वो किसी चीज़ में जमा किए, उठाए, गाड़ी में डाले और चल दिए। तो आपको दिखाते हैं कि इसका प्रोसेस क्या है, कैसे ये चलती है। और यहाँ पे इस शॉप के अंदर कोई शॉपकीपर भी नहीं है। जो शॉपकीपर होते हैं आमतौर पे काउंटर होता है, शॉप के ऊपर बैठे होते हैं, वो पैसे कलेक्ट करते हैं सारा कुछ, जबकि यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है। जिस तरह ये मशीन खुद कार है, इसी तरह जो पैसे हैं वो भी आपको इसी तरह ही देने पड़ते हैं, वो मशीन में डालने पड़ते हैं। वहाँ से आप चेंज लें, अगर आपके पास 10,000 यान है या 5,000 है या 1,000 है तो वो आप मशीन में डालेंगे, आपको मशीन चेंज देगी, कोइंस देगी, सिक्के देगी। वो सिक्के आपने एक जगह पे डालने हैं और आके मशीन आपने सेलेक्ट करनी है और उसके बाद आपने अपने कपड़े जो हैं वहाँ पे डालने हैं, वो धुल जाएंगे। उसके बाद आप 1 घंटे का टाइमर लगाएं, 55 मिनट का लगाएं। टाइमर जो है वो पैसों के हिसाब से, यानी अगर आपने 1100 देना है तो 60 मिनट है, अगर आपने 1000 देना है तो आपके पास 50 मिनट है। तो आए आपको दिखाते हैं कि प्रोसेस क्या है। सबसे पहले हम चलते हैं चेंज बक्स के ऊपर और वहाँ पे आपको चेंज दिखाते हैं। चेंज दिखाने के बाद फिर कपड़े डालेंगे, उसका प्रोसेस भी आपको दिखाएंगे। तो आए मेरे साथ। अच्छा जी, ये 1000 यान है और ये हम डालेंगे इस मशीन में और मशीन में डालने के बाद ये मशीन हमें एक कार्ड जारी करेगी। ये देखें जी, ये 1000 ये चला गया। उसके बाद ये इस पर आ जाएगी, ये एक कार्ड जारी किया है और ये लॉन्ड्री कार्ड है और इस कार्ड के अंदर जो है वो आपने देखा, इस कार्ड के अंदर 1000 के कपड़े आपके डल जाएंगे। अब ये जिसमें आ जाएं, कौन सी मशीन है? दिस वन, We use this one. You have to put the First put a this is weight. pouch. This machine calculate weight. Okay, for 22 you guys. This machine calculate the weight when you put the clothes inside. Okay. They calculate the weight. So if more than 8 kilo, they not accept. You have to put 100 yen more. So you need first put the clothes. After we put the card. When I select 15 kg or 22 kg or 8 kg or when I will pay 1000. Yes. Okay, and pay this one 8 kg. Yes, 8 kilo. And this one timer is 50 minutes only. You have 50 minutes. Okay. When you pay 900. This is No, this one 1100 per you have 60 minutes. mini systems. This is only wash. This is wash with dry. Wash with dry. Yes. अच्छा, ये आपको दो ऑप्शन बता रहे हैं। इसमें जो 8 kg है इसमें ड्राई और वाश दोनों हैं, जबकि अगर आप सिर्फ वाश करना चाहें तो उसके अलग रेट से हो सारा। तो खैर ये कार्ड है और अच्छा जी, ये हमारे पास ये सारे कपड़े हैं और इस कपड़े को हमने इस बास्केट में, इस टोकरी में डाला है और डालने के बाद ये जनाब इसमें हम डालेंगे। ये हमारी सारी सॉक्स हैं, कपड़े हैं, ये सारे हमने ये डाल और ये डालने के बाद जनाब ये मशीन डाल। उसके बाद हमने इस मशीन को किया है ऑफ। ये ऑफ हो गई है। अब ये बास्केट को हम रखेंगे इधर ही और उसके बाद हम यहाँ पे ये कार्ड हमारे पास था उस कार्ड पे हमारे ये कार्ड है जनाब और इस कार्ड को हम यहाँ पे करेंगे। ये हो गया और उसके बाद जनाब ये यहाँ से टाइमर जो है वो स्टार्ट हो गया। टाइमर अभी स्टार्ट हो गया और अभी इसने ये भी अभी ये टाइमर स्टार्ट हुआ। अब ज़रा करीब आए, ये आपके पास 50 मिनट है और इस 50 मिनट का दौरानिया जो है उसमें ये कपड़े धुल भी जाएंगे। उसमें आपके धुलने के बाद ये प्रेस भी हो जाएंगे, ड्राई भी हो जाएंगे। ओके, अच्छा अब हम दूसरी मशीन पे आते हैं।
ये बास्केट जो रखी हुई है ये स्पेशली इसी के लिए रखी हुई है, पता नहीं इसका प्रोसेस है। हम जी अभी ये मशीन पे आ गई ये ये डल गए हैं जनाब आपके कपड़े और सर आप गार्ड पुश कर लें। You put send? Save. Save, you don't save, you don't save, you push send. ये आ गया जी और इस पे आ गया ये दिस वन। ओके ये हमने पुश किया है, ये 1000 हमने जमा करवाया था, इसके 50 मिनट है और दूसरी बात अभी ये अभी ये देखिए अभी 50 मिनट का फिर टाइमर स्टार्ट हो गया। अभी हमने ये दो मशीनें ऑन कर दी और इसमें अभी अब जब हम वापस आएंगे फिर आपको बताएंगे। अभी हम दूसरी मार्केट में जा रहे हैं, उस मार्केट में जाके हमने कुछ और चीज़ें लेनी है, वो शॉपिंग करके उसके बाद हम 50 मिनट बाद जब वापस आएंगे तो फिर यहीं से सिलसिला शुरू करेंगे, अपने कपड़े जो है वो कलेक्ट करेंगे और देन जाएंगे। हाँ Anas brother, you tell me about this machine. This machine is specially for shoes cleaning. For shoes cleaning. Yeah. Okay. This is wash for almost 30 minutes. Yeah. After when your shoes ready here, there is another machine. You Okay. put your shoes like that for drying. So also you pay like here 2,000 yen and this is 1,000 yen. So this is cleaning. 200. This is 200. Yes, this is 100. And you put your shoes here for drying. जी आपको बताया जा रहा है कि यहाँ पे शूज़ जो है वो भी ड्राई क्लीन किए जाते हैं और ये अनस भाई आपको बता रहे हैं। देखिए ये 22 सेकंड बाकी है, हमारा टाइम पूरा हो चुका है और ये 18 सेकंड, उसके बाद ये फिनिश कर देगी 18 सेकंड के बाद। फिर उसके बाद कपड़े जो है वो निकल जाएंगे, कपड़े ड्राई भी हो जाएंगे। अगर आप चाहें तो आप सिर्फ क्लीन कर लें, ड्राई नहीं करवाएं, अगर उसकी रेट कम है। लेकिन अगर आप ड्राई कराएंगे, अब ये देखें ये टाइमर जो है ये आप ओके हो गए, पहले ये ब्लू लाइट जली उसके बाद ये ज़ीरो हो गया, ओके। और ये अब यहाँ पे मशीन जो है वो स्टॉप होगा। स्टॉप होने के बाद अब हम इसको ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद हम अपने कपड़े जो है वो निकाल देंगे। ये देखें ये अरे गर्मा गर्म है, बीच में सारी चीज़ें धुल गई हैं, ये देखें ना, और ये जनाब सॉक्स भी इसी में धुल गई हैं, इसी में जैकेट्स भी हैं।